मोहम्मद साहब के ऊपर ये वही आती है तो वो ऊंट की तरह कर रहे होते हैं, क्यों? वही जिसके ऊपर आई वो उसके ऊपर उसको डिपेंड कर रहा है ना, उसको प्रॉब्लम हो रही है, इंटरनली सफर कर रहा होगा यार। उस टाइम पे ऐसे डॉक्टर्स वगैरह नहीं थे ना कि मतलब उनके ऊपर चार्ज करे, देखे और ओपन करके देखे बॉडी को। अब जैसा कर रहे कुछ प्रॉब्लम होगा, नहीं, अब डॉक्टर के पास गए, साइकियाट्रिस्ट के पास गए, कुछ भी वो आई लोग अंडरस्टैंड निकाल दैट, लेते, लेकिन लेकिन प्रॉब्लम ये है कि वही आ रही है, अल्फाजों में आनी है ना वही। हेलो मोहम्मद जाके बता दो हाँ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, राइट? तो वो ऊंट की हाँ, तरफ क्यों कर रहे होते हैं, यू नो? बोल रहा हूँ ना, मतलब वो एक ही प्रॉब्लम नहीं है ना ऊंट के जैसा। उनको मिर्गी का भी दौरा पड़ता था, उनको बहुत सारे चीज होते थे हम्म। ना, एक ही नहीं है ना भाई। मतलब आप जैसा बोल रहे अच्छा तो कैमिल स्नोरिंग एक ही टलियां भी आता। सुनाई देती हैं, टन चलिए, टन हाँ घंटे, घंटी टन जैसा, घंटी जैसा। टन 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 मतलब टन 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 तारा चलती है क्या 9 से 12, ये वही आ रही है। अलग अलग सिचुएशंस में अलग अलग टाइम पे अलग अलग आ रहा है, तो अलग अलग हो रहा है वो। सूरत में, अच्छा टलियों की सूरत में जब उन्हें आती थी ना इंस्पिरेशन, तो वो कहते हैं दिस जी। फॉर्म ऑफ इंस्पिरेशन इज द हार्डेस्ट ऑफ ऑल, यानी हम्म। टन, और उसमें से वो क्या निकाल रहे हैं, इकरा बिस्मि रब्बि टन गल्लजी टन खलकल्ला टन, व्हाट डू यू मीन बाय दैट? मुर्दा ही जानता है खबर के हालात क्या है। वो वैसे ही अब हुजूर को ही मालूम है उनको कैसे, अब कैसा फील करता था, कैसा पेन होता था।